जी अस्सलामुअलैकुम यार 2016 मॉडल 385 ये चंगी पिन्ना की हुक लगी है माड़ा सोहना शीशे वर्गा चेसी जैनवन है ट्रैक्टर की जर्मन चौक वाला नंबर लगा है अगले टायर नवे ने पिछले टायर अद्धे ने मकैनिकल गेयर हिस्से इंजन का तगड़ा ट्रैक्टर गेयर हिस्से चंगा है जे किसी भरा ने लैना हो तो डिमांड ट्रैक्टर की 20 लाख कमी किसी मौके पर हो जाएगी लोकेशन तकरिया गुजरा वाला जो किसी वीर ने लैना रबता कर ले ट्रैक्टर अजैब सेल है। अस्सलाम वालेकुम लोकेशन तकरिया गुजरा वाला टोटल जर्मन ट्रैक्टर किसी भरा लैना रबता कर ले राणा सुल्तान गल करना तरीक अज 31/1/2025 26